आए हुए सभी प्रेस के प्रतिनिधियों का हम हार्दिक दिल से स्वागत करते हैं। इतने खराब मौसम में भी आप लोगों ने हिम्मत करके यहाँ तक पहुँचे हो, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका इतना कष्ट लेने के लिए। आज जो हम लोग आप लोगों को यहाँ पे आमंत्रित किया है, उसका कारण है कि अशोक लेलैंड कंपनी जो है कि हमेशा तकनीकी में एडवांस रही है। कमर्शियल व्हीकल में जब भी कोई नया डिज़ाइन आता है, नया प्रोडक्ट आता है, वो अशोक लेलैंड बनाती है। बाकी कंपनियां उसको फॉलो करती हैं। तो आज जो हम आपको दिखाना चाह रहे हैं कि हमारा एक आईसीवी रेंज जो गाड़ी है, उसका नाम उन्होंने गुरु दिया है। ये पहली गाड़ी है इंडिया की जो 3 सिलेंडर में है। बाकी कंपनी की सभी की गाड़ियाँ 4 सिलेंडर में होती हैं। तो ये फ्यूल एफिशिएंट गाड़ी है। इसके बारे में आपको विस्तार से अभी वीडियो दिखाएंगे। बाद में हम हमारे प्रेसिडेंट ग्लोबल ट्रक्स हमारे साथ में हैं, तो उनसे रिक्वेस्ट करेंगे आपको और ज़्यादा इसके बारे में वार्तालाप करेंगे। तो अभी हम आपको दिखा रहे हैं इसकी वीडियो कि गुरु व्हीकल क्या है। हेलो, नमस्कार सर, मैं डायनामिक ट्रक से बोल रहा हूँ। जी बोलिए। सर, हमारी कंपनी ने बहुत ही बेहतरीन ट्रक पहले आप बताइए, कुछ डिस्काउंट ऑफर है क्या? कंपनी हर ट्रक के परचेज पे 1 लाख का डिस्काउंट दे रही है। क्या सिर्फ 1 लाख? आपके लिए हम 1 साल का एएमसी भी दे रहे हैं। नहीं नहीं, बहुत कम है। हेलो हेलो सर, मैं अशोक लेलैंड से बात कर रहा हूँ। हमारा नया ट्रक गुरु मार्केट में आया है, तो इसके बारे में आपसे बात करनी थी। भैया, बातें वगैरह तो होती रहेंगी, साफ साफ बताओ, डिस्काउंट दोगे कि नहीं? हाँ जी, बिल्कुल मिलेगा डिस्काउंट। बल्कि एक बार नहीं, आपको हर साल मिलेगा डिस्काउंट। हर साल डिस्काउंट? कैसे? सर, इसकी जानकारी देने के लिए क्या मैं आपसे मिल सकता हूँ? हाँ हाँ, आप आइए, आप अभी आ सकते हैं, बैठ के बात कर सकते हैं। तो आप बताइए, कैसे देंगे आप हर साल मुझे डिस्काउंट? जी बिल्कुल सर, पेश करते हैं अशोक लेलैंड गुरु, बिजनेस का नया अंदाज। यह है परफॉर्मेंस का गुरु, जो देता है सर्वश्रेष्ठ माइलेज। इसकी बेजोड़ फ्यूल एफिशिएंसी की शुरुआत होती है इसके प्रमाणित एच सीरीज इंजन से, जिसमें है 3 सिलेंडर्स और CRS FIP सिस्टम। मतलब हायर माइलेज, पर वो कैसे? सर, आपकी गाड़ी एक दिन में कितनी चलती है? लगभग 500 किलोमीटर। हाँ, तो अगर आप एक दिन में 500 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करते हैं, तो एक साल में आप लगभग 1.5 लाख किलोमीटर डिस्टेंस कवर करेंगे। अगर डीजल का कॉस्ट है 58 रुपीज पर लीटर, तो एक साल में गुरु आपको देगा 10% बेटर माइलेज के साथ 1 लाख की सेविंग्स। तो सर, मिला ना डिस्काउंट? अच्छा है, पर इसके अलावा और क्या है? सर, इसका उच्चतम एक्चुअल पेलोड इसे बनाता है कमाई का गुरु। अपने हल्के वजन के कारण गुरु ले जा सकता है दूसरों से कहीं ज्यादा लोड। गुरु आपको हर ट्रिप में देता है 120 kg का पेलोड एडवांटेज, जो आपको एक साल में देगा 60,000 का एडिशनल रेवेन्यू। मतलब सालाना 1 लाख रुपए डीजल में और 60,000 रुपए पेलोड की बचत। बिल्कुल। अब आते हैं रिलायबिलिटी पे। रिलायबिलिटी है गुरु की पहचान, और इसे पहचान मिलती है इसके भरोसेमंद एग्रीगेट से, जिन पे 12 लाख किलोमीटर की टेस्टिंग की हुई है, जो आपको देते हैं लंबी सर्विस शेड्यूल कम कॉस्ट में। पर इससे क्या फायदा होगा? सर, इससे आपको सर्विसिंग मिलेगी 10% कम कॉस्ट पे। तो कुल मिला के फ्यूल, पेलोड और मेंटेनेंस पे 5 साल में 8 लाख की बचत। पर एक बात बताओ, इस ट्रक को चलाने के लिए मैं एक अच्छा ड्राइवर कहाँ से ढूंढ के लाऊंगा? मुझे या तो ड्राइवर मिलते नहीं, या फिर वो टिकते नहीं। सर, गुरु सिर्फ आपका ही नहीं, बल्कि आपके ड्राइवर्स का भी ख्याल रखता है। तभी तो एक कमाई, परफॉर्मेंस और रिलायबिलिटी के साथ स्टाइल और कंफर्ट का भी गुरु है। आधुनिक डिजाइन से बना गुरु का फुली सस्पेंडेड कैबिन देता है सुपीरियर राइड कंफर्ट, और अपनी श्रेणी की सबसे बड़ी विंडस्क्रीन देती है बेहतरीन विजिबिलिटी। गुरु का उन्नत कैबिन ड्राइवर को देता है कई सारी सुविधाएं, जैसे कि सामान रखने की ज्यादा जगह, मनोरंजन के लिए आधुनिक म्यूजिक सिस्टम, LED लाइट्स और मोबाइल चार्जर।
ड्राइवर के सोने के लिए गुरु के डे केबिन में स्लीपिंग प्रोविजन भी है। अच्छा, डे कैबिन में स्लीपिंग प्रोविजन, पहली बार सुन रहा हूँ। जी बिल्कुल, और इसके साथ गुरु ड्राइवर सेफ्टी का भी अच्छी तरह ख्याल रखता है। इसलिए गुरु में है फुली मेटालिक फ्रंट फेस जो ड्राइवर की सुरक्षा करता है। साथ में आइसोलेटर स्विच, लॉकेबल फ्यूल टैंक और लॉकेबल बैटरी क्लैंप गाड़ी की सुरक्षा करते हैं। अनोखी स्टाइलिंग और एलईडी लाइट गाइड्स के साथ गुरु बढ़ाता है ड्राइवर की शान और शौकत। सुपीरियर पेलोड क्षमता और अपनी श्रेणी के सर्वश्रेष्ठ फ्यूल एफिशिएंसी के साथ गुरु ले जाएगा आपके व्यापार को नई ऊंचाइयों तक, हर मील पे ज्यादा से ज्यादा मुनाफे के साथ। ये है बिजनेस का नया अंदाज, अशोक लेलैंड गुरु। भाई मान गए, गुरु तो सबका गुरु है, और मुझे लगता है कि हर एक फ्लीट ओनर और हर एक ड्राइवर की पहली पसंद होगी अशोक लेलैंड गुरु। अभी आपने देखा कि जो प्रोडक्ट है ना कि कस्टमर का फायदा कर रहा है, ड्राइवर को भी बेनिफिट है इसके अंदर, और इससे मैक्सिमम कमाई है। हम लोग क्या ड्राइवर का कंफर्ट ज़्यादा देखते हैं। ये गाड़ी अगर देखेंगे तो आगे से, फ्रंट से और रूफ इतनी सेफ है कि यूरोपियन स्टैंडर्ड को मीट करती है। आज हमारे साथ में हमें फ़ख्र है कि हमारे ग्लोबल जो ट्रक हेड हैं, प्रेसिडेंट मतलब मिस्टर अनुज कथुरिया जी, जिनकी गाइडेंस से आज अशोक लेलैंड दिन दुगनी रात चौगनी प्रोग्रेस कर रहा है पूरे इंडिया में और बाहर। तो मैं इनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्रेसिडेंट सर से कि प्लीज़ आए और एड्रेस करें प्रेस को। सर, आपको बता रहे थे कि आज यहाँ लखनऊ में हम गुरु का लॉन्च कर रहे हैं। ये जो गुरु गाड़ी है ये आईसीवी सेगमेंट में है। आईसीवी मतलब इंटरमीडिएट कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट की गाड़ी है। इस सेगमेंट में जनरली 7.5 टन से 15 टन की गाड़ियाँ जो होती हैं उनको इंटरमीडिएट कमर्शियल व्हीकल बोला जाता है। तो ये गाड़ी जो है हमने जनवरी में लॉन्च की थी। पैन इंडिया लॉन्च इसका जनवरी में किया था चेन्नई में, और इसको हमने फिर काफ़ी जगह और भी लॉन्च किया है। ये गाड़ी जो है हमारे पोर्टफोलियो में एक एडिशन है। ऐसा नहीं है कि पहले हमारे पास इंटरमीडिएट कमर्शियल व्हीकल में गाड़ियाँ थी। हमारे पास 2 प्लेटफॉर्म पहले से हैं। एक है ई कॉमेट प्लेटफॉर्म और दूसरा है बॉस। तो ई कॉमेट प्लेटफॉर्म जो है वो हमारा काफ़ी दिनों से मार्केट में है, काफ़ी अच्छा करता है, पर वो जनरली और ज़्यादा रगड है और ओवरलोड सेगमेंट में ज़्यादा चलता है। बॉस गाड़ी जो हमने 2013 में लॉन्च की थी वो गाड़ी प्रीमियम सेगमेंट के लिए है। पर अभी क्या है कि सारे स्टेट्स हम देख रहे हैं पूरे इंडिया में सब जगह रेटेड लोड पे आ गए हैं, और उत्तर प्रदेश अभी अप्रैल से यहाँ पे भी सब रेटेड लोड हो गया है। तो एक गाड़ी चाहिए थी इस सेगमेंट में 12 टन 13 टन ग्रॉस व्हीकल वेट जो कि 7.5 से 8.5 टन का पेलोड लेती है। वो गाड़ी चाहिए थी जो कि रेटेड लोड पे अच्छी काम करे और वैल्यू सेगमेंट पे हो। तो उसको ध्यान में रखते हुए हमने ये गाड़ी का डेवलपमेंट किया था। ये गाड़ी को हमने इसमें काफ़ी सारे इनोवेशंस है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि इंडस्ट्री में पहली बार की गई हैं। सबसे पहले तो इसमें हमने एक 3 सिलेंडर का इंजन लगाया है। क्या है कि पावर जो है इंजन से उतना ही मिलता है, 120 हॉर्स पावर का पावर आ रहा है, पर इसमें 3 सिलेंडर के इंजन के चलते इसमें जो फ्यूल कंजम्पशन है वो सबसे कम है, मतलब फ्यूल एवरेज सबसे बेहतर मिलता है। कोई भी गाड़ी जो इस सेगमेंट में है आज पूरे इंडिया में, उससे ये गाड़ी 10% ज़्यादा बेटर फ्यूल एफिशिएंसी देती है। माइलेज कितना बढ़ गया सर इससे? देखिए माइलेज का मैं क्वेश्चंस बाद में आपके आंसर करूँगा। आपने जब पूछा तो मैं बताता था कि माइलेज क्या है कि कौन सा एप्लीकेशन है, कौन से रूट पे गाड़ी चलती है, उस पर डिपेंड करता है। पर ये मैं बता देता हूँ कि जितनी भी गाड़ियाँ इस सेगमेंट में हैं आज, चाहे वो किसी की भी हो, वो उस पर ये सबसे बेस्ट इन क्लास फ्यूल एफिशिएंसी देती है। और जहाँ भी कोई कस्टमर सपोज एक गाड़ी चला रहा है, उसको अगर सपोज 6 या 6.5 का एवरेज मिल रहा है तो इस पर उसको 10% ज़्यादा मिलेगा।
किसी को 6 मिलता है, किसी को 7 मिलता है, किसी को 8 भी मिलता है। डिपेंड करता है कितना लोड डालता है, किस रूट पे जाता है। और इसमें बहुत सारे वेरिएंट्स भी आते हैं। हमारे पास 17 फीट का लोडिंग स्पैन है, 20 फीट है, 22 फीट है। सो अलग अलग एप्लीकेशंस के लिए गाड़ी बनाई जाती है, तो उसके हिसाब से फ्यूल एवरेज आता है। कोई एक फ्यूल एवरेज बोलना बड़ा मुश्किल है, एक रेंज होती है। तो इसमें जो हमने जो इंजन लगाया वो आपने देखा कि 3 सिलेंडर का है, और अभी तक हम ये गाड़ियों को 600 से ज़्यादा गाड़ियाँ हमने रोड पे उतार दी हैं, और ये गाड़ियाँ इतनी अच्छी चल रही हैं कि हमारे जितने भी कस्टमर्स ये गाड़ियाँ ली हैं वो हमारे पास दोबारा आके और गाड़ियाँ लेने के लिए उन्होंने ऑर्डर दिए हैं। और उनको 1-2 कस्टमर तो ऐसे हैं जिनके पास 50 से 60 गाड़ियाँ थी कंपटीशन की, तो उन्होंने जब पहली गाड़ी गुरु खरीदी तो उसके बाद उन्होंने बोला कि मैं सारी अपनी फ्लीट को गुरु की बना दूँगा। तो उन्होंने अभी बहुत से कस्टमर्स हैं जिनके पास 30-35 गाड़ियाँ भी उन्होंने ली हैं पिछले 3-4 महीनों में। तो ये जैसे आपने वीडियो में देखा कि इसमें बहुत सारे एडवांटेजेस हैं। परफॉर्मेंस का गुरु, क्योंकि इस पर सबसे अच्छा माइलेज मिलता है। कमाई का गुरु है ये, क्योंकि इस पर सबसे अच्छा पेलोड डाल सकते हैं। जब रेटेड लोड होता है तो आप ओवरलोड तो कर नहीं रहे, तो जितना भी पेलोड है वो बहुत मायने रखता है। तो इसमें आप 150 kg ज़्यादा डाल सकते हैं, क्योंकि इसका जो अनलेडन वेट है वो सबसे कम है। सो ये बेस्ट इन क्लास है, तो इससे कमाई ज़्यादा होती है कस्टमर की। ड्राइवर के लिए सारी सुविधाएं दी हुई है, और हमने इस गाड़ी को काफ़ी सेफ भी बनाया है। पूरा आगे स्टील है बाहर से, तो बाई चांस कभी कुछ एक्सीडेंट होता भी है तो ड्राइवर को कोई नुकसान नहीं होता है। बाकी गाड़ियों में जहाँ फाइबर लगे हुए हैं, प्लास्टिक पार्ट्स लगे हुए हैं, उसमें ये रिस्क रहता है कि ड्राइवर को ज़्यादा चोट लग सकती है। तो इसमें हमने सारा स्टील लगाया है आगे से। इसमें हमने और भी बहुत सारे चीज़ों का ध्यान रखा है। ड्राइवर थके नहीं, इसका भी ध्यान रखा है कि अगर ड्राइवर दिन में 500 से 1000 किलोमीटर गाड़ी को चलाता है तो ड्राइवर को थकावट नहीं होनी चाहिए। वो आराम से गाड़ी चलाए, उसको सारा कंफर्ट रहे। बीच में कहीं वो रुकता है तो इसमें ये क्या होता है, ये सब गाड़ियाँ जो छोटी गाड़ियाँ होती है इस पर हम डे कैब लगाते हैं। इसमें कोई स्लीपर बर्थ रहते नहीं पीछे, पर हमने इसमें क्या किया, डे कैब में भी एक ऐसा प्रोविज़न किया है कि अगर ड्राइवर बीच में कहीं रुकता है या कहीं अनलोडिंग के समय उसको गाड़ी खड़ी करनी पड़ती है, तो वो अपना जो ड्राइवर सीट को फोल्ड करके वो एक बर्थ बन जाती है, और उस पर वो आराम से 1-2 घंटे आराम भी कर सकता है, सो भी सकता है अगर जरूरत पड़ती है तो। और भी हमने छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखा है इसमें, जैसे कि म्यूज़िक सिस्टम लगा हुआ है, मोबाइल चार्जर है, बाकी भी बहुत सारी सुविधाएं दी हुई है। हम नहीं चाहते कि ड्राइवर या ओनर गाड़ी खरीदने के बाद उसको मार्केट में ले जाए और उससे कोई भी छेड़छाड़ करे, क्योंकि जब वो गाड़ी को बाहर रोड साइड पे कुछ लगवाते हैं एक्सेसरीज, उसमें क्या होता है गाड़ी की वायरिंग हार्नेस को वो काटते हैं, जोड़ते हैं। उसमें क्या होता है कि सेफ्टी कंसर्न आ सकती है। बहुत बार होता है कि शॉर्ट सर्किट हो सकता है, आग लग सकती है। तो हम नहीं चाहते कि कोई भी छोटी छोटी चीज़ों के लिए ओनर या ड्राइवर बाहर जाके गाड़ी के साथ कोई छेड़छाड़ करे। तो हमने फैक्ट्री से ही सब करके देते हैं। और इसमें जो लोड बॉडी होती है या कंटेनर होता है वो भी सब फैक्ट्री फिटेड है, रेडी टू यूज़ गाड़ी है। जब आप गाड़ी खरीदते हैं तो पहले दिन से उसको आप रोड पे ले जा सकते हैं। इस पर आप पहले दिन से कमाई शुरू हो जाती है। नहीं तो पहले क्या होता है कि गाड़ी खरीदते हैं, फिर उस पर लोड बॉडी बनवाते हैं, तो सब इस पर कोई चक्कर नहीं है। इसको हमने काफ़ी टेस्ट भी किया था। पहले जब गाड़ी को हम लॉन्च करने के पहले हमने इसके काफ़ी वैलिडेशन की, 12 लाख किलोमीटर चला के गाड़ी को देखा, एग्रीगेट्स को, और टेस्ट किया, और हमको पूरा कॉन्फिडेंस आया। तब हमने गाड़ी जाके लॉन्च की। और अभी तो खैर गाड़ी लॉन्च करके भी 8 महीने हो गए हैं, 600 गाड़ियाँ चल रही है रोड पे। और आज भी हम जब शाम को जब हमारे कस्टमर्स यहाँ आएंगे तो 11 कस्टमर्स ने ऑलरेडी हमको ऑर्डर दे चुके हैं यहाँ पे। आज हम उनको गाड़ियाँ डिलीवर करेंगे। और हम लॉन्च के दिन जितनी भी गाड़ियाँ डिलीवर करते हैं, हम ड्राइवर्स के लिए काफ़ी कुछ ध्यान रखते हैं। तो आज हम शाम को जब लॉन्च करेंगे तो जिन गाड़ियों के लिए हम दे रहे हैं उन ड्राइवर्स के लिए हमने एक 5 लाख का इंश्योरेंस कवर भी आज उनको देंगे हम, और उसका जो प्रीमियम होगा वो हमारी कंपनी की तरफ से रहेगा। तो उनको ये आज ये इवेंट पे
स्पेशल ऑफर है हमारी तरफ से। तो ये हम हर जगह करते हैं कभी भी, और ड्राइवर्स के लिए हम काफ़ी कुछ और भी करते हैं। जैसे हम ड्राइवर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट चलाते हैं पूरे इंडिया में। हमारे पास 10 ड्राइवर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है जो स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलकर हम चलाते हैं। तो इससे क्या होता है कि हम आज तक करीब 9 लाख ड्राइवर ट्रेन कर चुके हैं। और जब हम इनको ट्रेनिंग देते हैं वहाँ पे हम खाली उनको गाड़ी चलाना कैसे है वो नहीं सिखाते हैं, गाड़ी का बेसिक मेंटेनेंस सिखाते हैं, उनका पर्सनल लाइफस्टाइल के बारे में सिखाते हैं, उनको सोशल एक्सेप्टेबिलिटी कैसे उनकी अच्छी हो वो सिखाते हैं, हेल्थ के बारे, हेल्थ अवेयरनेस, एड्स अवेयरनेस, फाइनेंस का कैसे उनको ख्याल रखना है, अपनी सैलरी जो आती है उनको कैसे बैंक में डिपॉजिट करके कोई माइक्रो फाइनेंस स्कीम से कैसे करना है। छोटी छोटी चीज़ें जो उनके ज़िंदगी को कैसे बेहतर बनाया जाए उस पर भी हम काफ़ी काम करते हैं। तो हम ये चाहते हैं कि ये गाड़ी जब ले तो ना खाली ओनर खुश रहे, ड्राइवर भी साथ में खुश रहे और फाइनेंसर भी खुश रहता है। क्योंकि जब फाइनेंसर देखता है कि ये गाड़ी से अच्छी कमाई हो रही है तो ये एनपीए नहीं होगा, उसका ईएमआई आता रहेगा, तो उसको भी कॉन्फिडेंस आता है और वो भी फाइनेंस करने में झिझकते नहीं है इस गाड़ी को। तो हमने देखा है कि ये गाड़ी पूरे इंडिया में पिछले हफ्ते कोचीन में हमने लॉन्च की थी और पौंडीचेरी में भी लॉन्च की थी। हमने पूरे इंडिया में तकरीबन लॉन्च की। तो आप पूछेंगे अभी यूपी में इतने बाद में क्यों आए। यूपी आपको पता है कि अप्रैल के पहले पूरी ओवरलोड मार्केट थी, यहाँ पे मतलब एक्सट्रीम ओवरलोड होता था, अब वो बंद हो गया है। तो अब ये गाड़ी यहाँ के लिए ठीक है। इसके पहले यहाँ लाने से गाड़ी में, क्योंकि ये गाड़ी ऐसी बनाई गई है जो कि इसमें आप जितना भी लोड है उतना डालेंगे, गाड़ी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देगी। और नेचुरली हम तो यही चाहते हैं कि पूरे इंडिया में ये रेटेड लोड जो अभी इम्प्लीमेंट हो रहा है वो ऐसे ही बना रहे, क्योंकि इससे सबके लिए अच्छा है। जब गाड़ी ओवरलोड रोड पे चलती है तो उससे न खाली उस ट्रक को बट बाकी के जितने भी पैसे जो गाड़ियाँ चलती है रोड पे और जितने भी लोग रोड पे चलते हैं, कभी एक्सीडेंट होता है तो कोई किसी को भी नुकसान हो सकता है। और दूसरा है कि ओवरलोड गाड़ी रोड भी खराब करती है। कॉमन मैन जो है वो टैक्स भरता है और वो गवर्नमेंट उस टैक्स के पैसे से रोड बनाती है, और कुछ लोग उस पर ओवरलोड करके अपनी कमाई के लिए पूरा जो स्टेट का इंफ्रास्ट्रक्चर को ख़राब करते हैं। तो इससे अच्छा है कि रेटेड लोड गवर्नमेंट जो नई गवर्नमेंट है यहाँ पे उन्होंने रेटेड लोड इम्प्लीमेंट किया, इसके लिए हम काफ़ी खुश हैं और ये ऐसा ही बना रहे, यही हम उम्मीद करते हैं। तो ये जो गाड़ी है ये BS4 गाड़ी, जब अप्रैल में क्या हुआ था कि पूरे इंडिया में BS3 से BS4 एमिशन नॉर्म्स आए थे, तो ये गाड़ी हमने BS3 में लॉन्च की थी और इसका BS4 वर्जन भी है। BS4 में हमने क्या किया था कि जब पूरे इंडिया में हम BS4 गाड़ी लेके आए थे तो हमारी कंपनी ने एक नई टेक्नोलॉजी के साथ हम BS4 लेके आए थे। पूरे वर्ल्ड में जब BS4 या यूरो 4 जब इम्प्लीमेंट हुआ था तो 2 टेक्नोलॉजी से BS4 मीट हो सकता है। एक को बोलते हैं EGR, एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन, और दूसरा है SCR, सेलेक्टिव कैटालिटिक रिडक्शन। तो हमने क्या सोचा कि हम देखिए SCR टेक्नोलॉजी कोई नई टेक्नोलॉजी नहीं है, ये पूरे वर्ल्ड में कम से कम 15 साल से है। तो हमारे पास भी ये टेक्नोलॉजी थी। जब 2010 में 12 या 14 स्टेट्स में जब BS4 इम्प्लीमेंट हुआ था तो हमने SCR के साथ भी गाड़ियाँ बना के लॉन्च की थी, बट हमको समझ में आ गया था कि ये SCR टेक्नोलॉजी इंडियन कंडीशंस के लिए ठीक नहीं है। तो हमने बोला कि हम EGR पे काम करेंगे। तो जो नॉर्मल EGR है उसको हमने उस पर और इनोवेशन किया और उसको और इंडियन कंडीशंस के लिए अडाप्ट किया। इसलिए हमारा EGR को हम IEGR बोलते हैं। I का मतलब है इंटेलिजेंट, इनोवेटिव और इंडियन। तो ये इंडिया के लिए एक टेक्नोलॉजी हम लेके आए हैं और अप्रैल से हमने काफ़ी ट्रक्स भेजे हैं इस IEGR टेक्नोलॉजी के साथ। और ये सबसे इसमें महत्वपूर्ण बात यह है कि ये टेक्नोलॉजी खाली अशोक लेलैंड के पास है पूरी दुनिया में। 130 हॉर्स पावर के इंजन तक तो सब बनाते हैं EGR के साथ, बट 130 के से बड़े जो इंजन होते हैं 180, 230, 400 तक हमने IEGR के साथ में BS4 एमिशन नॉर्म्स मीट कर रहे हैं। और हमारे कस्टमर्स को सबसे इसमें फ़ायदा क्या है कि IEGR टेक्नोलॉजी में इलेक्ट्रॉनिक्स और सेंसर्स सबसे कम है। इसमें आपको एक SCR में क्या होता है कि एक एड ब्लू या डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड ऐड करना पड़ता है, उसका अलग खर्चा आता है और उसकी मिलने की भी
थोड़ी सी दिक्कत है अभी। तो हमने वो टेक्नोलॉजी को इसलिए नहीं अपनाया क्योंकि यहाँ इंडिया में हमको सिंपल टेक्नोलॉजी चाहिए, इजी टू मेंटेन, लेस मेंटेनेंस कॉस्ट वाली टेक्नोलॉजी चाहिए। तो उसको हम आज जो IEGR के साथ पे हम जितनी भी गाड़ियाँ बेच रहे हैं उसमें एक और एडवांटेज मिल रहा है कस्टमर को। जब BS3 की गाड़ियों से 10% तक बेटर फ्यूल एफिशिएंसी आ रही है, फ्यूल एवरेज हमारी गाड़ियों पे आज BS3 के कंपैरिजन में भी 10% ज़्यादा है, और जितनी भी गाड़ियाँ आज मार्केट में हैं उसमें सबसे अच्छा फ्यूल एवरेज हमारी गाड़ियों में आता है। और ये चीज़ को हमारे कस्टमर्स ने एक्सेप्ट किया है और इसको सराहा है, और उन्होंने बहुत बार तो टेस्टिमोनियल्स भी दिए हैं कि हमको 10% मिल रहा है बेटर एवरेज। ये खाली एक पेपर वाली बात नहीं है, ये एक्चुअली वो एक्सपीरियंस कर रहे हैं, और उनको ये 10% एक्स्ट्रा एवरेज मिलने के चलते और डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड का जो खर्चा है वो नहीं लगता है, तो तकरीबन 1 से 1.5 लाख रुपए साल का उनको एक्स्ट्रा फ़ायदा होता है। तो 5 साल अगर आदमी गाड़ी चलाता है तो कुछ भी नहीं तो 5 से 7 लाख रुपए का उसको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल रहा है हमारी गाड़ी में। और इसके चलते क्या हुआ है कि पूरे इंडिया में हमारा जो ट्रक्स में जो मार्केट शेयर था पिछले साल, उसमें तकरीबन 2.5% का ग्रोथ हुआ है हमारा मार्केट शेयर में पूरे इंडिया में। उत्तर प्रदेश की मैं बात करूं तो यहाँ पे तो हमने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है। पिछले महीने मतलब ये अप्रैल से लेकर जुलाई तक में हमने मार्केट शेयर गेन किया है। आज से 4-5 साल पहले अगर हम देखें तो हमारा उत्तर प्रदेश में मार्केट शेयर 11-12% हुआ करता था। आज की डेट में ये मार्केट शेयर ऊपर आके 23-24% पे आ गया है, और हम ये उम्मीद रखते हैं कि इससे ये जो टेक्नोलॉजी है और ये जो नए प्रोडक्ट्स हैं इससे हम और भी आगे इसमें ग्रोथ आएगा। और हमको पूरा कॉन्फिडेंस है कि ये मार्केट जो आज बहुत इम्पोर्टेंट मार्केट है उत्तर प्रदेश का, जो यहाँ पे महीने में तकरीबन 600-700 ट्रक बिका करते थे पिछले साल तक, अब यहाँ पे तकरीबन 2000 ट्रक महीने के बिकते हैं। तो ये मार्केट भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है, और हमारे यहाँ पे कस्टमर्स हमारे प्रोडक्ट से काफ़ी खुश हैं, और हमारे यहाँ पे जितने भी चैनल्स हैं, डीलर्स हैं, उन्होंने भी अपना नेटवर्क को भी और स्ट्रॉन्ग किया है। हमने पीछे यहाँ पे गोरखपुर में एक नया डीलरशिप खोला था, एक गाज़ीपुर में खोला है, और भी आगे हम डीलरशिप्स खोलने वाले हैं। हमारे यहाँ पे ऑलरेडी 44 टच पॉइंट्स हैं, और ये साल के अंत तक हम 50 टच पॉइंट्स पे आ जाएंगे। तो पूरे तरीके से अब देखा जाए कि हम हर तरीके से कस्टमर के लिए क्या कर सकते हैं, इस पे हम काम करते हैं। गाड़ी बेटर प्रोडक्ट बनाना सबसे पहले ज़रूरी है कि एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट बना के दें, और दूसरी बात ये होती है कि उस प्रोडक्ट को हम कैसे मेंटेन करें, गाड़ी को कैसे आफ्टर मार्केट में सपोर्ट करें, सर्विस दें, पार्ट्स अवेलेबिलिटी। अभी क्या हो रहा है कि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है, तो हमने पिछले महीने में एक पैन इंडिया लॉन्च किया था, उसका नाम है डिजिटल मार्केट प्लेस। आप जो पीछे देख रहे हैं वो जो बैनर्स लगे हुए हैं, इसमें हमने 4 सॉल्यूशंस, डिजिटल सॉल्यूशंस लॉन्च किए थे। पहला का नाम है आई अलर्ट, दूसरा है ई डायग्नोस्टिक्स, तीसरा सर्विस मंडी, और चौथा ले कार्ड। ये 4 जो डिजिटल सॉल्यूशंस है, ये बहुत सिंपल सॉल्यूशंस है, जो कि कोई भी मोबाइल स्मार्टफोन में इसका ऐप डाउनलोड किया जा सकता है। और इस पर क्या होता है कि हम आई अलर्ट, आप बोलते हैं कि सब गाड़ियों में आजकल GPS मिलता है। GPS तो खाली आपको ये बताते हैं कि गाड़ी कहाँ पे है, पर हमारा जो सिस्टम है आई अलर्ट, ये तो बताता ही है कि गाड़ी कहाँ है, ट्रैक एंड ट्रेस का काम तो करता ही है, बट ये बताता है कि गाड़ी कैसी चल रही है। क्योंकि हमारे कमर्शियल व्हीकल में एकदम सिंपल ट्रांसपोर्टर की भाषा में बोलूँगा तो उसको तेल, हवा, पानी गाड़ी का ठीक है कि नहीं वो जानना ज़रूरी होता है। तो ड्राइवर को जानना तो ड्राइवर जो गाड़ी में चला रहा है उसको तो पता चलता ही है, पर अगर जो फ्लीट मैनेजर है, जो ओनर है, वो अपने ऑफिस में बैठ के अगर उसको अपने मोबाइल फ़ोन में ये पता चलता रहे कि गाड़ी कैसी चल रही है, ठीक चल रही है कि नहीं, इंजन का टेम्परेचर ठीक है कि नहीं, कहीं कुछ गर्म हो रहा है कि नहीं, कहीं कोई प्रेशर कम हो गया है कि नहीं, इसके बारे में सारा जो डिटेल्स है वो आपको उसके मोबाइल फ़ोन में वो जिस गाड़ी का देखना चाहे वो देख सकता है। और अगर वो नहीं भी देख रहा है तो अगर कोई गाड़ी में ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है तो उसको ऑटोमेटिक अलर्ट आएगा कि आपकी ये गाड़ी ठीक नहीं चल रही है। आप ड्राइवर से बात कीजिए और ड्राइवर को बोलिए कि गाड़ी में प्रॉब्लम आ सकता है। तो इससे क्या होता है कि गाड़ी ब्रेकडाउन होने के पहले ही पता चल जाता है कि
गाड़ी में प्रॉब्लम है और इसको अटेंड कीजिए। इसमें और भी बहुत सारे फंक्शंस हैं जो कि हमारे यहाँ कैटलॉग्स है, वो आपके साथ शेयर करेंगे हम। दूसरा है ई डायग्नोस्टिक्स। अभी क्या है कि BS4 में सारे इंजन्स जो हैं वो इलेक्ट्रॉनिक इंजन हो गए हैं। तो अभी क्या होता है कि मैकेनिक को कभी कभी थोड़ा लगता है कि मैं ये इंजन को ठीक कर पाऊँगा कि नहीं, इसके एरर कोड समझ पाऊँगा कि नहीं। तो हमने ये सिंपल सा ऐप दिया है। इससे क्या होता है कि वो एक इंजन में एक इंजन ECU में ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाता है, इंजन आपके फ़ोन से कनेक्ट हो गया और जितने भी एरर कोड्स हैं इंजन के वो आपके फ़ोन पे आ जाएंगे और वो ऐप के थ्रू आपको ये भी बताया जाएगा कि आप इसको एरर कोड्स को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो सिंपल भाषा में बोलूँगा कि ये मतलब इमीडिएट कोई भी मैकेनिक जो कि पूरी बात नहीं भी जानता हो, वो भी गाड़ी को आके अगर अटेंड कर रहा है तो उसको बेसिक सपोर्ट मिल जाएगा। और अगर उसको एक्सपर्ट मैकेनिक से बात करनी है तो वो वहाँ से फ़ोन कर सकता है और वो एक्सपर्ट मैकेनिक से कनेक्ट हो जाएगा ऑनलाइन और वहाँ से उसको ऑनलाइन हेल्प मिलेगी जिससे कि वो गाड़ी को ठीक कर सकता है। सर्विस मंडी एक और ऐप है जिससे कि हम ड्राइवर को, मैकेनिक को और पार्ट्स को सबको डिजिटल उससे कनेक्ट कर देते हैं। इसके पूरे डिटेल्स अवेलेबल है, मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा इस पर इससे क्या होता है कि ड्राइवर खुद जहाँ पे गाड़ी खड़ी है वहीं से वो मैकेनिक को बुला सकता है। वो देख सकता है कि इस एरिया में कौन सा मैकेनिक, सबसे अच्छा मैकेनिक पास में कौन सा है, उसको फ़ोन कर सकता है या उसको मैसेज भेज सकता है और वो मैकेनिक को मैसेज मिलता है, वो गाड़ी के पास आएगा। मैकेनिक को फिर गाड़ी ठीक करने के लिए पार्ट्स चाहिए, वो पार्ट्स ऑर्डर कर सकता है ऑनलाइन, तो उसके लिए ले कार्ट है। तो इससे हम क्या करना चाह रहे हैं कि हम जो गाड़ी ऑफ रोड कम से कम टाइम रहे और जितनी सुविधा से हम गाड़ी को जल्दी से जल्दी रिपेयर कर सके और हमको पता रहे कि गाड़ी को रिपेयर करने के लिए हम जो कॉस्ट दे रहे हैं या जो चार्ज हो रहा है वो कोई गलत नहीं हो रहा है। वो सब ऐप में आता है कि ये काम कराने के लिए आपको इतने पैसे देने पड़ेंगे। तो उससे कॉन्फिडेंस बढ़ता है कस्टमर का कि हमको कोई बेवकूफ़ तो नहीं बना रहा है, कोई ठग तो नहीं ले रहा है। तो सब चीज़ अवेलेबल है हमारे पास। तो इसके थ्रू ये हमने लॉन्च किया कि हम अक्टूबर से सब गाड़ियों में ILR ई डायग्नोस्टिक्स के साथ सब गाड़ियाँ देंगे। तो इससे हमारे कस्टमर्स को जिनके साथ भी हमने ये डिस्कशन किया और उनके गाड़ियों में एक पायलट लॉन्च किया था, उनका इनिशियल फीडबैक बहुत पॉजिटिव है और वो बोलते हैं कि अब हर गाड़ी में हमको लगा के दो। कुछ कस्टमर्स तो आके हमको बोलते हैं कि जो हमारी पुरानी गाड़ियाँ हैं उनमें भी आप ये सब लगा के दो। तो जहाँ पॉसिबल है हम वो भी करके दे रहे हैं। तो इस तरीके से हम पूरे इंडस्ट्री में जितनी भी जो ट्रांसपोर्टर है उसको कैसे हम उसका हर एक नया पैसा कैसे बचा सकें, कैसे उसकी कमाई को बेहतर कर सकें, हम इसी पे काम करते हैं। कैसे ड्राइवर को ज़्यादा और सपोर्ट कर सकें, क्योंकि हमारा जो कंपनी का उद्देश्य है और हमारा जो टैगलाइन भी है कि आपकी जीत में ही हमारी जीत है। तो हम अपने कस्टमर को कैसे जिता सकते हैं उसी पे हम काम करते हैं और ये आगे भी हम करते रहेंगे और आगे भी हम और नए प्रोडक्ट्स लेके आएंगे जो कि कस्टमर्स के लिए और बेहतर होंगे। तो आज का दिन स्पेसिफिकली हम यहाँ गुरु लॉन्च करने आए हैं, तो इसका मौके पे आप लोग यहाँ सब आए, इसके लिए धन्यवाद। गाड़ियों की डिलीवरी कर रहे हैं और ये तो अभी शुरुआत है और हमको उम्मीद है कि यहाँ की जो टोटल रिक्वायरमेंट है ICV, व्हाट इज द टोटल TIV ऑफ ICV 350 गाड़ियाँ महीने की इस मार्केट में बिकती हैं, बट सब गुरु सेगमेंट में नहीं, क्योंकि गुरु रेटेड लोड है तो तकरीबन 40-50% ये रेटेड लोड वाला मार्केट रहेगा इसका। तो इसका पोटेंशियल आप देखेंगे तो महीने की 150 गाड़ी का मार्केट है। से पूछ रहा हो गया।